अच्छा, ये रोड जो है अंडर कंस्ट्रक्शन है और यहाँ पे डस्ट चेक की आपने, कितनी ज़्यादा डस्ट है। फोए फोए। अभी मैंने हेलमेट का वाइज़र जो है नीचे किया, अगर मैंने ऊपर कर दिया तो मेरी आंखों में ऐसे धूल मट्टी जानी है कि बस मुझे कुछ नज़र भी नहीं आना। पता नहीं ये कितना पैच है जो भी बनेगा। इतनी देर से हम चली जा रहे हैं, राइड करी जा रहे हैं और ये खड्डे ख़त्म ही नहीं होने, ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। बहुत ज़्यादा रोड की हालत ख़राब।